भैया मैंने आपके घर का सारा काम कर दिया। भाई घर का सारा काम तो आज तक मैं भी नहीं कर पाया, जबकि मेरी मम्मी पीछे डंडा लेके खड़ी रहती थी। कौन है ये? अरे हमारा पड़ोसी है, लड़का अनाथ है, घर का काम वाम कर देता है तो मैं उसे पैसे दे देता हूँ कुछ खाने के लिए। बाकी लड़का मेहनती है। लड़का तो मेहनती है, पर मुझे लगता है तू इसके कारण आलसी होता जा रहा है भाई। एक्शन भाई, मुझे खांसी और बुखार है, प्लीज मुझे पैसे दे दो, दवाई लानी है भाई। अबे मेरे पास के पैसे बट रहे हैं जो तुझे देता रहूं। अबे खांसी है तो नमक चाट और बुखार है तो ठंडी पट्टी रख, ठीक हो जाएगा। भाई कम से कम सही से उपाय तो बता दे। आज तक मेरा तो ऐसा खांसी जुकाम कभी सही हुआ नहीं। अगर ऐसा ही बात है तो कोरोना के पेशेंटों को बता देना ये इलाज, उनके भी खांसी जुकाम सही हो जाएंगे। छोटू एक चाय लगा दियो यार। अभी लाया भैया। अरे तू? अरे भैया आप? अबे तेरे पास तो खाने तक के पैसे नहीं थे, इतना बड़ा स्टॉल लगा लिया कैसे? अरे भिखारी समझाए क्या अपनी तरह? तो चलो गाइस, इनकी ऐसी बकवास चलती रहेगी। आप वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और आप भी जाओ, मैं भी जाता हूँ। बाय।